बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको परिंदों के बादशाह के बारे में बताऊंगी कि किस परिंदों का बादशाह कहा जाता है। जीजल यानी वेस्टर्न ट्रगोपिन को परिंदों का बादशाह कहा जाता है। ये दुनिया का खूबसूरत तरीन और शर्मीले मिजाज का एक नायाब परिंदा है। पाकिस्तान के शुमाली इलाके पालिस कोहिस्तान में वेस्टर्न ट्रगोपिन को जीजल और भारत हिमाचल प्रदेश में जुजूराना के नाम से पुकारा जाता है, जिसका मतलब परिंदों का बादशाह है। अमूमन परिंदों का ये बादशाह रात को और सुबह सवेरे बाहर निकलता है। इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर के मुताबिक इस वक्त दुनिया भर में इस परिंदे की सबसे ज़्यादा तादाद पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा की वादी पालिस में पाई जाती है। ताहम यूनियन ने इस नायाब परिंदे की मुकम्मल मदूमी का खदशा भी ज़ाहिर किया है। इस वक्त दुनिया में वेस्टर्न ट्रगोपिन की मजमूई तादाद 2500 से 3000 तक बताई जाती है। वादी पालिस के शाही जोड़े के ऊंचे महलात महकमा वाइल्ड लाइफ के एक सर्वे के मुताबिक पालिस में इस परिंदे के 600 जोड़े यानी इनकी कुल तादाद 1200 तक बनती है। महकमा जंगली हयात के एहलकार इफ्तिखार अहमद ने भी BBC को बताया कि इंडिया और पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के चंद इलाकों में भी ये परिंदा पाया जाता है। गर्मियों में 2400 से 3600 मीटर और सर्दियों में 2000 से 2800 मीटर बुलंदी के जंगलात इसकी अमा जगहें होती हैं। गर्मियों में 2400 से 3600 मीटर और सर्दियों में 2000 से 2800 मीटर बुलंदी पर जंगलात जीजल की अमा जगहें होती हैं। ये शिकारियों से आंख बचाकर अपनी नस्ल के बका की अपनी सी कोशिश में हैं। वेस्टर्न ट्रगोपिन की हिफाजत के लिए इसके शिकार पे पाबंदी और जुर्माना और सज़ा भी है। जीजल की अहमियत और नायाबी का अंदाज़े होने के बाद वादी पालिस के मकामी अमायदीन ने जिरगा बुलाकर इस परिंदे की हिफाजत यकीनी बनाने और इसके शिकार पर पाबंदी आयद करने का फ़ैसला किया। इस परिंदे की हिफाजत यकीनी बनाने और इसके शिकार पर पाबंदी आयद करने का फ़ैसला किया और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लोगों में इस परिंदे की बका और माहौल की खूबसूरती उजागर की है और जवानों को इस पे मामूर किया है कि वो शिकारियों से इस परिंदे को बचाने में अपना अहम किरदार अदा करें ताकि हमारा माहौल इसकी खूबसूरत मौजूदगी से सजा रहे। हमारा टॉपिक आज इधर ही ख़त्म होता है। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक एंड कमेंट।